आईबॉल का एक होम थिएटर मेरे पास आया हुआ है। तो इसका प्रॉब्लम देखिए, वैसे तो ये पूरा नॉर्मल बजता है, तो जब भी हम लोग इसका पीछे में ये वाला बॉक्स कनेक्ट करते हैं ऐसा नॉइज़ करता है। देखिए इसका एक साइड का स्पीकर ठीक है, दूसरा साइड में ये प्रॉब्लम आता है। तो इसको खोल के हम लोग देखते हैं क्या प्रॉब्लम है और समझाते हैं क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों देखिए, हम लोग का प्रॉब्लम है इस साइड का जो स्पीकर है ये पूरा ठीक है, और इस साइड में नॉइज़ होता है, वो भी 1-2 मिनट के बाद में। तो ये प्रॉब्लम हम लोग का कहाँ से आता है? देखिए ये जो सर्किट है इसमें 3 आईसी लगा हुआ है। तो इसमें ये वाला जो है, इसमें देखिए ऊपर लिखा हुआ है, यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि नहीं, यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा हुआ है यहाँ पे। तो ये ऊपर का लाइन है भीतर का इंटरनल स्पीकर, और ऊपर का कनेक्शन यहाँ पे देखिए कहाँ से है। ये अगर ऊपर का लाइन है तो ये जो ट्रैक आया है, ये दोनों ही ट्रैक, ये तो ग्राउंड है तो ये वाला ट्रैक आके AIC पे लगा हुआ है। मतलब ऊपर तो हम लोग का ठीक है, AIC पे लगा है, मतलब ऊपर का लाइन, ऊपर का IC भी ठीक है। तो यहाँ पे जो हम लोग का ये है लेफ़्ट और ये है राइट कनेक्शन। लेफ़्ट वाला हम लोग का ख़राब था, तो ये ट्रैक कहाँ से आके, यहाँ से आके यहाँ पे देखिए बीच वाला जो IC है इसके साथ कनेक्ट हुआ है। और जो ये राइट है, राइट का ये जो ट्रैक है, ट्रैक देखिए यहाँ पे ये IC पे कनेक्ट हुआ है। तो हम लोग का प्रॉब्लम है ये लाइन में, मतलब लेफ़्ट का प्रॉब्लम है। तो हम लोग सबसे पहले इसका लेफ़्ट का जो IC है इसको बदलेंगे। 90% प्रॉब्लम ये IC बदलने से ठीक हो जाता है। यहाँ पे और एक IC जो है प्री एम्पलीफायर IC, ये कभी कभार ही ख़राब होता है, ज़्यादातर ख़राब नहीं होता है। तो अभी इसमें ठीक है क्योंकि बाकी स्पीकर में अच्छा साउंड आ रहा है, लेकिन एक ही लेफ़्ट में अच्छा साउंड नहीं आ रहा है। तो हम लोग लेफ़्ट का जो ये बीच वाला जो IC है इसको हम लोग बदलेंगे। और यहाँ पे ट्रांजिस्टर 7805 का जो ट्रांजिस्टर है ये 5 वोल्ट सप्लाई करता है आपका फ्रंट पैनल में, जो डिस्प्ले आता है या USB कनेक्टर है इसमें सप्लाई करता है। उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो अगर डिस्प्ले नहीं आता है या ऑडियो नहीं बजता है तो 5 वोल्ट का प्रॉब्लम होने से ये प्रॉब्लम होता है। फिलहाल हम लोग का ये भी ठीक है और बाकी दो भी ठीक है। और हम लोग का जो बीच का लेफ्ट का जो IC है, ये IC में थोड़ा प्रॉब्लम है क्योंकि ये हीट हो जाने से थोड़ा नॉइज़ करता है। तो हम लोग इसको ही सबसे पहले बदलेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये जो IC है इसको हम लोग बदलेंगे, नया IC है, इसको हम लोग अभी फिटिंग करेंगे। ये देखो तो अच्छी तरह से सोल्डरिंग हो गया है हम लोग का। थोड़ा सा ब्रश से क्लीन भी कर देते हैं। ये देखिए सोल्डरिंग हो गया हम लोग का, ये फिटिंग हो चुका है। अभी पूरा ओके हो गया है। जो अर्थिंग का तार है इसको काट देते हैं, कोई ज़रूरत का नहीं है। तो अभी इसको हम लोग ऐसे फिटिंग करेंगे। यहाँ पे काइन देने के बाद में यहाँ पे देखिए यह आउजा AUX लिखा हुआ है, इसका मोड चेंज करते हैं हम लोग। ब्लूटूथ मोड आ गया। अभी ब्लूटूथ कनेक्ट करके हम लोग बजा रहे हैं। यहाँ पे देखिए अभी कोई भी नॉइज़ नहीं है। यहाँ पे देखिए ब्लूटूथ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ये दोनों स्पीकर कनेक्टेड है, लेकिन फिर भी कोई नॉइज़ नहीं है। अभी बजाने से अच्छी तरह से बजेगा। सिर्फ यही IC का प्रॉब्लम था, तो ये IC के लिए ही नॉइज़ हो रहा था, तो इसको हम लोग ने बदल दिया।